हाथी और तोता एक तोता बहुत लंबे समय से पिंजरे में रह रहकर तंग आचुकी थी वाख खुला आकाश में उड़ना चाहती थी बहुत प्रहितने करके आखिर का तोता पिंजरे से उड़कर बाहर जंगिल में आपहुंची तोते को जंगल का वातवरन बहुत पसंद आ गया हर रोज तरह तरह के मीठे फल खाती थी पगली जैसी उचलती फिरती जंगल के चारो और घूंगती थी अपना जीवन बहुत खुशी खुशी बिताने लगी एक दिन तोते को एक बड़ा पेड के नीचे सोता हुआ एक हाती दिखाई पड़ी उसे ऐसे देखते ही तोते को एक नटकट उपाए आया चाहे जो कुछ भी हो वह हाती को परेशान करके उसे नीन से जगाना चाही बहुत तेजी से पेड के उपर से नीचे आई अपने चोंच से हाती की सूंड पर चुबी उस चोट से हाती जाग गई आंखे खोल कर देखी तोता पेड के उपर जाकर हसने लगी हाती नाराज होकर कही अरे तोता क्या परेशानी है तोता ने जवाब दी मजाख है मेरे दोस्त हसने लगी हाती को कुछ फरक नहीं पड़ा आंके बंद करके फिर से सो गई कुछ देर बाद तोता फिर से नीचे हाती के पास आकर दुबारा उसको परेशान की और तुरंत वहां से उड़कर पेड के उपर चली गई हाती गुसे से चिलाई अरे तु फिर से आ गई क्या कुछ काम नहीं है क्या लेकिन तोते को यह बहुत मज़ाग लगा बार बार ऐसी शरारते करने लगी हाती तम गा चुकी थी कुछ करना नहीं चाहा वहाँ से उठकर चली गई तोते को और मज़ा आ गया फिर से एक और बार पेजी से जाकर हाती को अपने चोन से चुबी हाती क्रोधित हो गई कुछ ना कुछ तो करके उस तोते को सबक सिकाने का निर्नाई ली हाती एक तालाब के पास गई अपने सिर को छोड़ बाकी का पूरा शेरिर पानी में डुबाई इसको देख तोते को बहुत मज़ा आया वह सोची हरे देखो मेरे से डर कर हाती पानी में जाकर चिप गई खूब हसने लगी फिर से तोता वहा जाकर हाती के उपर बैट गई हाती को चुबाना चाही हाती को पता था कि तोता आयेगी इसलिए उसने पहले से ही अपने सूंड में पानी भर कर रखी तोता चुबने ही वाली थी इतने में हाती ने पानी को जटके से तोते पर जोंकी तोते को बहुत जोर से लगा तालाब में गिर गई जान के ले तड़प रही थे हाती को तोते पर दाया आकर उसको पाली से बाहर निकल कर जमीन पर फेंक दी तोते ने हाती से एक शमा मांगी उसको बहुत अच्छा सबक मिला हाती जोर से हसकर वहां से चली गई अब तोते को बड़ो और चोटें के बीच अंतर पता चल गया सीख, मजा करने का भी एक हद होती है उसे जान कर व्यवहार करनी है दूसरों के द्वारा तुम आदर चाते हो तो पहले दूसरों का आदर करो